हजरत अली से किसी ने कहा था मेरे दिल पे बोझ बड़ा रहता है, तो हजरत अली फरमाने लगे ना लोगों का मजाक उड़ाया कर, ना लोगों पर ज्यादा गुस्सा किया कर, इसलिए कि जब तू लोगों का मजाक उड़ाएगा तो फिर भी तेरा दिल उसका बोझ सह नहीं सकेगा। आप किसी पर गुस्सा करके ना जितने मर्जी भी आप दलेर हैं, तकलीफ आपको भी होती है। उसने कहा दिल बेचैन रहता है, तो ये नुस्खा मेरे मौला कायनात का, शेर खुदा का याद रखना, किसी का मजाक उड़ाएगा तो फिर भी तेरा दिल बोझ नहीं सह सकेगा, और अगर तू किसी शख्स पर गुस्सा करेगा तो तेरा दिल उसका भी बोझ। तो अपने दिल में न कभी किसी शख्स पर बेजा गुस्सा करें और न कभी किसी शख्स का मजाक उड़ाएं, दिल सही रहेगा।